28 नंबर क्वेश्चन भी उससे भी सिंपल है। कहता है कि जाना है 5 के स्पीड से और धारा है हमारा कितना, तो 1। तो एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटा देंगे। जाना कितना है नहीं पता, आना कितना है, तो जितना जाना होगा उतना ही आना होगा। अब ये जाने और आने में 1 घंटे का समय लगता है, तो ये टीटी टोटल टाइम 1 घंटे के बराबर। यहां से डिस्टेंस, स्पीड और नाव का चाल, धारा का चाल जोड़े हैं क्योंकि धारा के साथ में है, एक बार घटाए हैं क्योंकि धारा के विपरीत में चल रहा है। अब इसको जोड़ के बना लेते हैं जल्दी से। तो d/6 प्लस d/4 बराबर 1 के 6 और 4 का एलसीएम 12। यहां से आप उठाएंगे तो 2d और यहां से 3d, यही कुछ होगा ना। अब जरा बताओ, ये हो गया जी एक तो 12 के बराबर, 12 बराबर 5। अब आपसे d पूछेगा तो डिस्टेंस आ जाएगा कितना, 12/5। 12/5 का मतलब 2.4 किलोमीटर। और आपसे यही तो पूछ रहा है कि उसकी जो दूरी है तय करने वाली वो कितनी है, तो आंसर हो जाएगा 2.4 किलोमीटर।